तो आज के वीडियो में देखने वाले हैं कि जो अपना खांसी वाला दवाई है उस पर आग लगता है या नहीं, क्योंकि इसमें अल्कोहल की परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा होती है। तो सबसे पहले हम इसको निकाल लेंगे इसके कैप में ही। तो आप देख सकते हैं ये इसके अंदर निकाल लिया है। अब सीधे इसको लाइटर की मदद से आग लगा कर देखते हैं कि आग लगती है या नहीं। तो आप देख सकते हैं गाइस कि ये आग नहीं पकड़ रहा और कुछ भी नहीं हो रहा है इसको। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।